नमस्ते दोस्तों मैं आज आपको खांसी के विषय में एक घरेलू नुस्खा बताऊंगा, जिसको यूज़ करने से आपको चाहे कैसी भी खांसी हो, साधारण खांसी, कफ खांसी, सूखी खांसी, काली खांसी, पुरानी खांसी, रात में खांसी, मतलब कैसी भी खांसी हो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो आइए देखिए वो नुस्खा क्या है। सबसे पहले ये देखिए, 1 चम्मच जीरा लें, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच साबुत धनिया और 1 चम्मच सौंठ। सौंठ को ज़्यादा बारीक नहीं कूटना है, इसको थोड़ा मोटा रखें। ये देखिए ऐसे। इन चारों चीज़ों को मिलाकर तवे पर भून लें। ये देखिए, इनका ऐसा कलर कर लें। ये देखिए आपके सामने, ज़्यादा काला नहीं करना है, हल्का बादामी रखें। भूनने के बाद इन चारों चीज़ों का पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद इनका ऐसा कलर आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये रहा। फिर इसके अंदर 1 चम्मच काला नमक, ये देखिए 1 चम्मच काला नमक का पाउडर जो है ये मिलाना है ऐसे। लीजिए दोस्तों, मेडिसिन तैयार है। इसको लेना कैसे है, लगभग इतनी मात्रा ये आपके सामने है। किसी कटोरी के अंदर डालकर और उसके अंदर जस्ट जरा सा शहद मिला लें। ये देखिए, शहद मिलाकर इसका पेस्ट बना लें ऐसे, और इसको धीरे धीरे चाट लें। इसको सुबह और शाम 2 बार लेना है। ये मेडिसिन आप बच्चों को भी दे सकते हैं। क्वांटिटी इसकी आधी कर दें। दोस्तों, ये बहुत ही सफल और अनुभूत नुस्खा है। प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। दोस्तों, अगर मेरा ये नुस्खा आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व सब्सक्राइब कीजिए। आप हमेशा स्वस्थ रहें, आप हमेशा मुस्कुराते रहें। धन्यवाद दोस्तों। नमस्ते दोस्तों।